लास्ट 6-7 दिनों से आपने देखा होगा कि आपका भाई इंस्टा पे कम स्टोरी अपलोड कर रहा है, यूट्यूब पे कम व्लॉग्स अपलोड कर रहा है। उसके पीछे कहानी भी उतनी बड़ी थी। आज थोड़ा ठीक फील हो रहा है। तो गाइज आप सभी का हमारे नए व्लॉग में स्वागत है। आपके भाई ने फाइनली डिसाइड किया है कि आपका भाई नई बाइक ले रहा है। ड्यूक 390 सेल करने का अभी तक मेरे दिमाग में आया नहीं है। मैंने एक प्लान बनाया, अगर मैं नई बाइक लेता हूँ और उसका बजट ठीक ठाक होता है और ड्यूक 390 कुछ तकलीफ नहीं दे रही है मुझे बजट में, तो मैं ड्यूक 390 भी रखूँगा और नई बाइक भी रखूँगा। अगर नई बाइक लेने का मतलब नई बाइक अगर ज़्यादा बजट करती है, थोड़ा अपने मतलब समझ सकते हो आपकी थोड़ी महंगी वाली बाइक अगर आएगी तो मुझे ड्यूक 390 सेल करनी पड़ेगी। दो बाइक का मैं मेंटेनेंस नहीं देख पाऊँगा। ड्यूक 390 के साथ बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है। मैंने लास्ट व्लॉग में भी कहा था कि मुंबई ले, मुंबई मतलब मेरी ड्रीम राइड कंप्लीट की है ड्यूक 390 ने। ड्यूक 390 एक ही चीज़ में कहूँगा कि ड्यूक 390 जैसी बाइक नहीं है, बहुत प्यारी बाइक है। 2.5 साल मैंने ड्यूक 390 चलाई है, तो मैं भी सोच रहा हूँ कि थोड़ा अपग्रेड किया जाए। कुछ बाइक की लिस्ट निकाली है। सबसे पहली चीज़ कि वसीम भाई अगर ये व्लॉग देख रहे हैं तो वसीम भाई बहुत बड़ा शुक्रिया कि आपने ये अगर टी शर्ट नहीं दिया होता तो शायद से मेरे दिमाग में कुछ नए ख्याल नहीं आते। तो मैंने 4 बाइक की लिस्ट निकाली है। 4 बाइक की इसलिए, वैसे तो 5 बाइक की थी लेकिन एक बाइक मैंने पहले ही लिस्ट से बाहर निकाल दी। वो थी बेनेली TRK 502। अगर नाम में कुछ गलत है तो एडजस्ट कर लो। इसलिए कि मैंने जितने रिव्यूज़ देखे बेनेली TRK के, तो मुझे ऐसे लगा कि ये बाइक नहीं, ये बाइक में मैं इन्वेस्ट नहीं करूँगा। लेकिन गाड़ी दिखने में बहुत प्यारी है, बहुत प्यारी है। तो अभी बची है 4 गाड़ियाँ। 4 गाड़ियों में सबसे पहली है वर्सेस 650। बात करने में मुझे इतनी खुशी मिल रही है। उसके बाद आती है वर्सेस 300 और वर्सेस 300 मैं बाद में बताता हूँ। उसके बाद आती है सुजुकी वी-स्ट्रॉम 650। ये अपने पूरे मतलब जितनी बाइक सेलेक्ट की है उसमें सबसे महंगी है, तो इस पर हम लोग थोड़ा कंफ्यूज है। उसके बाद आती है रॉयल एनफील्ड की इंटरसेप्टर 650। ये सारी बाइक्स में इंटरसेप्टर 650 अपने बजट वाली बाइक है। उससे अगर हम लोग थोड़ा बजट बढ़ाते हैं तो आती है वर्सेस 300। उससे थोड़ा बजट बढ़ाते हैं तो आती है वर्सेस 650। उससे थोड़ा बजट बढ़ाते हैं मतलब जो कि अपना बजट उतना है नहीं, उसके बाद आती है वी-स्ट्रॉम 650। अभी आप लोग बोलोगे कि इतना मतलब इतना मैं खींच रहा हूँ, तो इससे भी अच्छी गाड़ी है। तो इसके बाद जो गाड़ी आती है ना, उसके लिए हमें 4-5 लाख बढ़ाने पड़ेंगे। और वैसे करूँगा तो आपके भाई को एक बाइक लेनी पड़ेगी और घर के बाहर खड़ी रखनी पड़ेगी। मतलब टूर नहीं कर पाऊंगा मैं, बजट ही नहीं है ना अपना उतना। तो आज मैं जा रहा हूँ वी-स्ट्रॉम 650 की टेस्ट राइड करने। वी-स्ट्रॉम 650 की टेस्ट राइड करके मुझे कुछ चीज़ें क्लियर करनी है कि अगर बजट का तो मैं बाद में देख लूँगा, लेकिन वो बाइक अपने इसमें आ रही है, कैसी लग रही है, कंफर्ट, ये वो ये सारी चीज़ें। बिकॉज 650cc बाइक मतलब बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाती है। वर्सेस 650 मेरे बहुत फ्रेंड लोग के पास है, तो उनकी बाइक मैंने बहुत टाइम चलाई है, तो वर्सेस 650 की टेस्ट राइड की मुझे ज़रूरत नहीं लगेगी। वी-स्ट्रॉम 650 मैंने अभी तक ठीक से चलाई नहीं है, एक बार ही चलाई है, तो उसकी टेस्ट राइड मैं लूँगा। और वर्सेस 300 को मैंने इसलिए ऑप्शन रखा है, वो बाइक सच में प्यारी है। एक ही चीज़ मैं आपको बताता हूँ, बहुत लोग बोलते हैं कि वो बाइक ओवर प्राइस है। कुछ आती है ऑन रोड 5,75,000 और उसमें कुछ अभी ऑफर्स है तो प्राइस भी कम हो सकती है। उसका रीज़न है वो इतनी महंगी है, उसका रीज़न है एक तो 2 सिलेंडर बाइक है, 300cc है। अगर उसमें थोड़ा 400cc और 50 bhp तक पावर होता तो और मज़ा आता। मैं कुछ रिव्यू वगैरह नहीं दे रहा हूँ, मुझे जस्ट जितना समझ में आता है उतना मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। लेकिन उसके साथ 70 या 75,000 की एसेसरीज़ देती है कंपनी, जो एक अच्छी बात है और अच्छी है। मतलब गाड़ी दिखने में बहुत अच्छी लगती है। आप अगर वीडियोस में देखते हो तो वो इतनी प्यारी नहीं लगेगी, लेकिन आप अगर सामने जाके देखते हो तो वो गाड़ी बहुत प्यारी है। मतलब मुझे लगा कि वो 300 नहीं है, 6 या 700cc की बाइक दिखती है वो, तो उस बाइक को भी मैं इग्नोर नहीं करने वाला हूँ। और आते हैं वी-स्ट्रॉम 650 पे। इसके बारे में जो भी बात करना है मैं बाइक पे आपको बात करूँगा, बिकॉज लेट हो रहा है, टाइम हुआ है 11:30 और एक फ्रेंड आने वाला है, उसके साथ मुझे निकलना है। आज तक मैंने जितनी भी राइड की है तो कभी मैंने ब्लूटूथ इंटरकॉम नहीं लगाया, तो फर्स्ट टाइम मैं सोच रहा हूँ कि इस हेलमेट को मैं ब्लूटूथ इंटरकॉम लगाऊँ। लेकिन अभी थोड़ा रुकना पड़ेगा, बिकॉज मैं सोच रहा था कि ASG का ब्लूटूथ इंटरकॉम लगाया जाए। बहुत लोग बोल रहे हैं इन्वेस्ट कर रहा है तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट कर, सेना का ले ले, तो सेना का 20-22 हज़ार के आसपास कुछ आ रहा है, तो उसके लिए रुकना पड़ेगा। बिकॉज अभी बाइक का खर्चा, इंटरकॉम। ये मेरा अश्वमेध और आज मैं चलाने वाला हूँ 2019 ड्यूक 390।
हर व्लॉग में बोलता हूँ जैसे ही घर से बाहर निकलता हूँ ना पहला ये सिग्नल लगता है। अगर दोनों में कंपेयर करने जाए 2019 ड्यूक 390 और 2017 ड्यूक 390 में, तो ये थोड़ा ज़्यादा रिफाइन है। जब मैं अपनी गाड़ी चलाता हूँ तो मेरी गाड़ी पे वेंट स्क्रीन है, तो वेंट स्क्रीन से थोड़ा इफेक्ट अलग आता है, एकदम टूरिंग वाला फील आता है। और इस पर वेंट स्क्रीन नहीं है तो एकदम नेकेड वाला फील आ रहा है। छोटी लग रही है मुझे, ये लगाता हूँ ना तो बड़ी लगती है। तुझे बड़ी लग रही है? बहुत, इसका अलग फील आ रहा है। एक मिनट में स्पीड कम करके बात करता हूँ। मुझे पता है कि माइक में आवाज़ ठीक से नहीं आएगा, इतना विंड ब्लास्ट हो रहा है। इतने दिनों से गाड़ी में विंड स्क्रीन लगा के चला रहा था, तो विंड स्क्रीन लगा के चलाने का मज़ा ही कुछ अलग है। बहुत कम विंड ब्लास्ट होता है और चेस्ट पे जो विंड ब्लास्ट होता है वो तो ना के बराबर है। लेकिन अभी मैं चला रहा हूँ तो इसमें बहुत ज़्यादा विंड ब्लास्ट हो रहा है। गाड़ी स्टेबल रखने में भी तकलीफ आ रही है। बढ़िया है। मैंने गलती की इस रोड पे गाड़ी डाल के। यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। उस साइड पे मेट्रो का काम चल रहा है, इस साइड पे ब्रिज का काम चल रहा है। रे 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 टाइम हुआ है 1:10 और पिछले 15-20 मिनट से ट्रैफिक इतना गंदा लगा है। लेकिन एक चीज़ मैं नोटिस कर रहा हूँ, 2017 और 2019 ड्यूक 390 में सबसे बड़ा डिफरेंस कोई होगा फ़ैन इतना कम आवाज़ करता है ट्रैफिक में। मतलब 2017 ड्यूक 390 तो चिल्लाते रहती है, बहुत बड़ा आवाज़ आता है उसके फ़ैन का। लेकिन इस बाइक का फ़ैन थोड़ा इम्प्रूव किया है, 2019 में इम्प्रूवमेंट है। और सबसे बड़ी चीज़ कि मुझे पैरों पे हीट नहीं लग रही है। जितनी हीट 2017 पे लगती, हीट है लेकिन ये हीट थोड़ी कम है। अगर मैं टूरर नहीं होता ना तो यही उठा लेता। दिखती देखना कितनी प्यारी है। कैसा लग रहा है? चला के देखते उसके बाद में समझ में आएगा। अच्छा, हमसे बाइक्स हाँ, लगता नहीं है 216 kg है। सस्पेंशन सेटिंग सॉफ्ट पे है, मिड पे फिलहाल। हाँ बहुत कंफर्टेबल है यार। KTM ड्यूक 390 चलाने वाले बंदे जब एडवेंचर गाड़ी चलाते हैं तो ऐसी ही रिएक्शन होती है। जापानीज में मैं एक चीज नोटिस कर रहा हूँ, ये लोग रिफाइन बहुत ज्यादा है। देखो गाइज, मैं ना कोई रिव्यू देने वाला बंदा नहीं हूँ और मुझे रिव्यू देना आता भी नहीं है। मैं जस्ट अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ कि मुझे कैसे लगा और मैं क्या डिसीजन लेने वाला हूँ। एक चीज है, जितनी मैंने आज तक वहां से 650 चलाई है उससे ये बाइक मुझे एक लेवल ऊपर लगी। आदि भाई कैसा लगा? प्यार आया प्यार। कैसा हाँ, नंबर रॉयल एनफील्ड के लोगों को यहाँ पे एंट्री नहीं है सुजुकी में। मैंने उनको रिक्वेस्ट किया कि उसे ऊपर आने दो। हाँ। अभी ये वाला ले रहे हैं, देखना कैसा है। अभी इसका टेस्ट राइड लेना है। बाइक की टेस्ट राइड तो मैंने ले ली है। बाइक बहुत पसंद। वैसे 650 और V-Strom 650 में जो डिफरेंस था, मुझे ऐसा लगा था कि दोनों गाड़ी सेम रहेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अगर कंफर्ट कंपेयर करने चाहो तो मुझे ऐसा लग रहा है कि V-Strom 650 ज़्यादा कंफर्टेबल है। जान आ रही है गाड़ी पे। कैसे लगा तुझे? मज़ा आया। ऐसे दोस्त रहे तो ये लोग बोलेंगे V-Strom 650 ले, दूसरा कुछ भी बदले। लेकिन ऊपर का पैसा नहीं दे रहे। जो 1-2 लाख कम बढ़ रहे वो भी दे दो ना। V-Strom 650 लेना है। हाँ। लेकिन भाई 2 लाख कम बढ़ रहा है, अभी देगा। ऐसा निकेतन अभी बोला ले लेना, क्या टेंशन है। ले लेना, नहीं पैसा देगा। हॉस्पिटल किधर नजदीक है क्या? तेरे किडनी का वैल्यू उतना होगा। अबे तेरा बेचना है, मेरा नहीं।
हरामी लोग हैं रे, हरामी लोग हैं। एक किडनी विनीत के निकाल लेंगे, क्या टेंशन। नहीं ऑलरेडी वो एक भी उधर है अभी भी। क्या विनीत ने एक किडनी बेचा? अगर गलती से भी विनीत के घर वाले ब्लॉग देखेंगे तो घर वालों को पता नहीं होगा एक किडनी विनीत ने बेचा है। और ये अभी ये खुलासा हुआ अविनाश भाई की तरफ। विनीत भाई अविनाश भाई बोल रहे हैं कि विनीत ने एक किडनी बेचा। किस लिए बेचा? अभी जाने दो क्या पता ना, वो भी पता। बड़ा छोटी बात हो जाएगी। छोटा मुंह बड़ी बात होती है, बड़ा मुंह छोटी बात नहीं होती है। चलता है कुछ तो अलग है। अविनाश भाई का है ना, तो कुछ तो अलग है। बहुत टाइम से मेरा ये गाड़ी चलाने का दिल था। पावर इतनी है ना, राइडर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल चाहिए। डबल पावर है ना सवेला, बहुत पावर है। तो यहाँ से निकल रहे, जो बात करनी थी वो हो गई। अभी थोड़ा डिस्कस करूँगा शांति से बैठ के, उसके बाद डिसीजन लेंगे। पहले यहाँ से निकल रहे हैं। होती है आम जिंदगी, शादी के पहले वाली जिंदगी, और वो ये होती है शादी के बाद वाली जिंदगी। बहुत अच्छी जिंदगी है, बहुत अच्छी जिंदगी है, बहुत अच्छी जिंदगी है। इसे कहते हैं कि दोस्तों का कन्वेंस करना। पिछले 15 मिनट से दोनों मुझे कन्वेंस कर रहे हैं वी-स्टॉर्म 650 के लिए, लेकिन अपना बजट के बाहर जा रही है गाड़ी। मेरे लिए इतना टाइम निकाला, रुका, किडनी बेचने का बात किया। तेरा देखना हाईलाइट कर, 1 मिनट बात नीचे नहीं गिरने देता, डायरेक्ट 13। नहीं, मुझे ये जानना है ना कि विनीत ने किडनी बेच के क्या लिया। पता तो चले, जनता जानना चाहती है यार, पता तो चले। हेलो, हाँ जी बोलना। अरे सुन ना, ये अभी बोल रहा है कि तूने किडनी बेच के कुछ लिया है, तो वो क्या लिया है? मैंने हाँ किडनी बेच के। हाँ, वो बोलता है कि अभी यहाँ पे टॉपिक निकला बाइक के ऊपर, हाँ। तो वो बोल रहा है कि मैं अभी को बोला कि मुझे 1-1.5 लाख रुपए की मदद कर, कम पड़ रहा है। बोलता है मैं किडनी बेचा, तो बोलता है, मैं बोला किसका किडनी बेचना है, तो बोलता है विनीत ने किडनी बेच के कुछ लिया है। हाँ, लिया ना, 7-3 लिया ना वो। बेच के लिया। आज के दिन मज़ा तो बहुत आया। मैंने नहीं सोचा था कि वी-स्टॉर्म 650 मुझे इतना इम्प्रेस करेगी। मुझे लगा नहीं था कि गाड़ी ये लेवल की होगी। अगर वर्सेस 650 और वी-स्टॉर्म 650 को कंपेयर करने जाए तो मुझे ऐसा लगता है, ये मेरा ओपिनियन है, मुझे ऐसा लगता है कि वी-स्टॉर्म 650 थोड़ी ज़्यादा बेटर है। तो अभी मुझे थोड़ा सोचना पड़ेगा, 1-2 दिन खुद के लिए दूंगा, 1-2 दिन में शांति से बैठ के सोचूंगा। वर्सेस 300 और वर्सेस 300 और इंटरसेप्टर 650, ये दोनों बाइक को मैंने निकाल दिया। वर्सेस 300 को निकालने का रीज़न ये की है कि मैंने ऑलरेडी ड्यूक 390 यूज़ की है, मतलब कर रहा हूँ, और ड्यूक 390 जो पावर सप्लाई देती है उससे वर्सेस 300 में मुझे पावर कम मिलेगी। मेरा सीसी कम होगा, मेरा BHP कम होगा। तो मुझे बहुत लोगों ने सजेस्ट किया कि अगर तू अपग्रेड करना चाहता है तो अपग्रेड कर दे। तो सोच यही है कि अपग्रेड करना है, तो आती है नेक्स्ट बाइक, आती है इंटरसेप्टर 650। तो इंटरसेप्टर 650 को भी मैं साइड में कर रहा हूँ। उसका रीज़न भी एक ही है कि मुझे एक एडवेंचर टूरर बाइक चाहिए। तो अभी बचती है वर्सेस 650 और वी-स्टॉर्म 650। बजट तो मेरा नहीं है वी-स्टॉर्म 650 का, लेकिन उस बाइक के बारे में मैं सोचूंगा ज़रूर, बिकॉज मुझे बाइक बहुत प्यारी लगी है। तो देखते 1-2 दिन में क्या फाइनल होगा, मैं आपसे शेयर तो ज़रूर करूंगा। तो गाइज बस आज के व्लॉग में इतना ही। मुझे आप कमेंट में भी बताओ कि हमें कौन सी बाइक लेनी चाहिए। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट व्लॉग में। अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर।